तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू शॉर्ट वीडियो। तो गाइस मेरी गाड़ी में एक दिक्कत आ रही है, पता नहीं क्या है। इसको ऑन कर रहा हूँ तो ऑन करने पे वैसे स्टार्ट कर रहा हूँ तो उसके आरपीएम साउंड अपना बढ़ रहा है। देखो बिगर टच करे बढ़ रहा है, देख रहे हो कैसे। अगर किसी को इसको कोई पता सोल्यूशन पता हो तो बता देना मुझे, कोई कमेंट बता देना इसको, आपको कुछ पता हो कि कैसे ठीक होगा कैसे नहीं होगा। ओके वेल बाय, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं।